नमस्कार दोस्तों, मैं योग मित्र अमित आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल में। तो दोस्तों, आज हम व्यूवर्स के डिमांड पे मुझे मैसेज जी और कमेंट्स आए थे काफ़ी कि हम कुछ भी एक्सरसाइज कर रहे हैं, कुछ भी योगा कर रहे हैं तो सांस फूल जाती है। बराबर है, स्टार्टिंग में फूलती हैं, मेरी खुद की भी फूलती थी। तो आज हम उसके ऊपर थोड़े से योगासन दिखाएंगे आपको। काफ़ी है वैसे तो, मगर एक मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सब दिखा दूंगा। यानी वो करने से ना आपकी कुछ दिनों में सांस फूलने की तकलीफ ना कम हो जाएगी, धीरे धीरे ख़त्म भी हो जाएगी। ठीक है, तो मैं आपका ज़्यादा वक्त ना लेते हुए आज शॉर्ट में वीडियो करना है हमें, आपको इसलिए बता देता हूँ कैसे कैसे हैं। बाकी आप मेरे चैनल्स पे आते रह रहे हैं या फिर पहली बार रही हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, वीडियो को लाइक भी करिए, और आपको जिससे लगता है कि हमारा चैनल अच्छा है, टिप्स अगर अच्छी आ रही है तो आपके फ्रेंड और फैमिली से शेयर भी ज़रूर करिए। ठीक है, चलो अब आज का हम वीडियो शुरू करने वाले हैं। इसे करने के लिए हमें ऐसा नॉर्मल सा पहले लेट जाना है। ठीक है, लेट गए। अभी हमें ना भुजंगासन, वो आपको पता है भुजंगासन कैसा करना है, बस वही करना है। ऐसा नॉर्मली इसे बोलते हैं भुजंगासन। इसके 3-4 मैंने अलग अलग वेरिएशन में आपको समझाने वाला हूँ। ठीक है, ओके, फिर कुछ सेकंड का रेस्ट करिए। फिर से एक बार भुजंगासन करते हैं। पूरा ऐसे ऊपर देखने है हमें, पूरा स्ट्रेच होना है, बॉडी पूरी स्ट्रेचिंग हो जाती है इसमें। ओके, फिर से कुछ सेकंड का रेस्ट करिए। अभी इसमें थोड़ा सा वेरिएशन, ऐसा भी हमें कोहनियों से खड़े होना है। ठीक है, और ऐसा पूरा ऊपर देखना है। जिसको वैसे में तकलीफ जाती है ऐसा भी कर सकता है। देखिए अभी मेरे पैर नीचे टेके हुए हैं, उसमें हम पैर ऊपर कर रहे थे, ध्यान करना आपने। ठीक है, आया समझ में? फिर से कुछ सेकंड रेस्ट, फिर अभी फिर से ऐसा। पैरों को भी ध्यान करना, ये भुजंगासन नहीं है, इसे हम कोबरा पोज बोलते हैं, सर्पासन भी बोलते हैं। भुजंगासन थोड़ा अलग था, ये थोड़ा अलग है, ये वेरिएशन है उसमें। ठीक है, अभी ऐसे हाथों को पीछे और जितना हो सकता है ऊपर होने का ट्राई करिए। कुछ सेकंड रेस्ट करिए। ये अलग अलग वेरिएशन है सभी में जो आपको दिखा रहा हूं ना। आप पूरी मेरी बॉडी को ध्यान करिए, ध्यान में आता रहेगा कैसे कैसे है। ठीक है, अभी वापस भुजंगासन में त्रियक भुजंगासन करेंगे हम। ऐसा हमें ऐसा राइट साइड से टर्न होके लेफ्ट साइड के पैर को देखना है, फिर लेफ्ट से टर्न होके राइट साइड के पैर को देखना है। ऐसा फिर कुछ सेकंड का रेस्ट। सेम हम वही जो पोजीशन ना ऐसे भी कर सकते हैं भुजंगासन में। अगर ना हो सके आपसे तो ऐसे कोहनियाँ, पैर मेरे नीचे टेके हुई हैं, ध्यान करना। फिर ऐसा स्ट्रेच करना है। ठीक है, स्टार्टिंग बिगिनर के लिए ऐसे करना जो अभी दिखाया है, और जैसे थोड़ा सा हो जाए हमारी प्रैक्टिस तो वैसे करना भुजंगासन टाइप, काफ़ी अच्छा होगा, फ़ायदा होता है। ठीक है, ये हो गया हमारा। और उसमें ही कपालभाति कर सकते हैं। कपालभाति आपको पता है कैसा करना पड़ता है, मैं एक बार करके दिखाता हूँ, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से देख लेना। जो भी आज कर रहे हैं हम भुजंगासन की है, कोबरा पोज की, सबकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा। उसके अलग अलग वेरिएशन है, काफ़ी फ़ायदे रहते हैं, उसमें से आप देख लेना, आपको अगर पसंद आए तो। ठीक है, कपालभाति नॉर्मली ऐसा रखिए या फिर योग निद्रा में रखिए। सांस को बाहर फेंकना है, ब्रीथ बाहर देना है, अंदर ऑटोमेटिक हो जाती है। ठीक है, ऐसा
ओके, आया समझ में? ये प्राणायाम करने से भी हमारी जो सांस फूल जाती है ना, उससे कम हो जाती है। फिर नॉर्मली, ठीक है, कुछ सेकंड रेस्ट करके फिर अनुलोम विलोम, उससे भी हमारा काफ़ी बेनिफिट होता है। उससे भी सांस की जो गति है ना, लेवल होती है हमारी, ठीक है, वो भी देख लीजिए। इसका भी लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से देख लेना। बस ऐसा राइट से लेना है, लेफ्ट में छोड़ना है, लेफ्ट में लेना है, राइट में छोड़ना है। ये भी करिए। ये जो कपालभाति और अनुलोम विलोम ना, आप तो एकदम रट लीजिए, डेली यानी करना ही है। उतना ध्यान रख के करेंगे ना, आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। इन दोनों के ही इतने फ़ायदे हैं, ढेरों फ़ायदे हैं कि आप समझ ही नहीं सकते हैं। हम 1-2 दिन पहले भी इसके ऊपर डिस्कस किया था, शायद आप वहाँ पे भी देख लेना। काफ़ी फ़ायदे हैं इनके, ठीक है। अनुलोम विलोम करना है अभी। ये हो गया एक सेट। ऐसे आप 5-5 मिनट तो ट्राई करिए स्टार्टिंग में, फिर आपको खुद को पता चलेगा कितना अच्छा बेनिफिट होता है। आप खुद ही करते रहेंगे। एग्जामिनेशन आप खुद के डॉक्टर आप खुद बन सकते हो। जो है योगा क्रिया है ना, ये करने से ना, यानी ये वाला नहीं, आप कोई भी योगासन जो भी आप देखते हैं ना, वो करने से आप खुद के डॉक्टर आप खुद बन सकते हो। बीमारी आपको टच ही नहीं कर पाएगी, गारंटी है मेरी, मैं लिख के दे दूंगा आपको, ठीक है। सबसे मेन बात, जो कोरोना शुरू है हमारा, उसमें काफ़ी बेनिफिट देगा आपको ये सारे वाले योगासन। प्लीज़ मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ हाथ जोड़ के, प्लीज़ आप, जो ज़रूरी नहीं मेरे करिए, मेरे देखिए, मगर आप ध्यान में रखिए। आप थोड़ा खुद को ठीक रखेंगे तो सही रहेगा। हमारे फ्यूचर के बारे में भी बोलने वाला हूँ मैं आपको। प्लीज़ आप ध्यान रखिए अपना। स्टे होम, घर पे रहिए, बाहर नहीं निकलिए। कोऑपरेट करिए गवर्नमेंट को भी, आप खुद को भी, और घर वालों को भी कोऑपरेट करिए कि घर से बाहर निकले। आप घर बाहर जाएंगे, बाहर घर से बीमारी अंदर आएगी। आपको जैसे पता ही है कितना फैलते जा रहा है। आज हमारे अमरावती में, हमारे एरिया के अंदर हो गए हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्राणायाम करिए, योगा करिए, ठीक है। आपको वो नहीं करना है, आपको जो ठीक लगे करिए, मगर घर पर रहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैं अपना प्रोमोट कर रहा हूँ चैनल, वो बिल्कुल नहीं है। आपको जो ठीक लगे वो करिए, मगर घर पर रहिए, ओके। तो आपको वीडियो लाइक करना है तो लाइक करिए, आपको पसंद आया हो तो फ्रेंड और फैमिली से शेयर भी जरूर करिए, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब भी करना, ओके। थैंक यू।